गाइज, कोरोना का डर आजकल इतना अधिक हो गया है कि हर नॉर्मल व्यक्ति को जिसको सर्दी जुकाम या वायरल इन्फेक्शन है उसे लगता है कि कोरोना हो गया है। देखिए, इसका डर लगना भी चाहिए और आप लोगों को इसकी जांच भी करानी चाहिए। लेकिन यदि आप घरेलू तरीके से सर्दी जुकाम और वायरल इन्फेक्शन से बचना चाहते हैं तो इसके लिए एक घरेलू हेल्थ टिप्स है मेरे पास। वो क्या है, आइए जानते हैं। गाइस, आप लोगों को एक सिंपल सी चाय बनानी है, उसमें दालचीनी और अदरक का उपयोग करना और डेली एक प्याला चाय पीना। इससे आपकी इम्यूनिटी तो बढ़ती, प्लस जो आपको सर्दी जुकाम कफ वो ठीक हो जाता है और वायरल इन्फेक्शन भी दूर हो जाता है। गाइज, ये अमेजिंग हेल्थ टिप्स जान के आप लोगों को कैसा लगा, चैट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और ऐसे ही अमेजिंग हेल्थ टिप्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।